आज की वीडियो में हम बात करेंगे बेबीज़ फर्स्ट कोल्ड के बारे में और उससे जुड़ी जानकारी, जैसे कि क्या रीज़न हो सकते हैं बेबी के फर्स्ट कोल्ड को लेके, या क्या सिम्टम्स है जो हम मेक श्योर कर सकते हैं बेबी का कोल्ड घर पे ठीक हो, या क्या वार्निंग साइंस है जिसके हम समझ सके कि इसको इमीडिएट डॉक्टर अटेंशन की ज़रूरत है, और किस तरह की होम रेमेडीज़ से हम अपने बेबीज़ को हेल्प कर सकते हैं टू गेट कम्फर्ट इन दैट टाइम। सो बिफोर गेटिंग इनटू दिस एपिसोड जस्ट वांट टू से कि पूरी वीडियो मेडिकल एडवाइस नहीं है, ये जस्ट बेस्ड ऑन माय पर्सनल एक्सपीरियंस और रिसर्च जो मैंने अर्शिया के टाइम पे करी और जो होम रेमेडीज़ हमारे लिए बहुत एफिशिएंट थी। So just a quick reminder, please don't forget to give us a thumbs up, subscribe to our channel Mom's Mantra and click on that notification bell. न्यूबॉर्न बेबीज़ का इम्यूनिटी सिस्टम बहुत वीक होता है, वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता कि वो फाइट कर सके वायरसेस के अगेंस्ट दिस इन्फेक्शन। अकॉर्डिंग टू अमेरिकन इंस्टीट्यूट ऑफ पेडिट्रिशियन, अ स्टडी प्रूव कि बच्चों को पहले साल में 7 से 8 टाइम कोल्ड होता है, जो अप्रॉक्सीमेटली 7 to 10 डेज लॉन्ग लास्ट होता है। नाउ देयर कुड बी कपल ऑफ रीजन जिसके कारण आपके बेबी को फर्स्ट कोल्ड कैच हुआ है। इट कुड बी द चेंज इन वेदर और टेम्परेचर, जो हमारे केस में अर्शिया के साथ हुआ। आजकल गर्मी में हम बच्चे को एसी में रखते हैं एंड देन वी टेक देम आउट, तो वो चेंज इन टेम्परेचर जिसको हम बोल सकते हैं गर्म सर्द, वो बहुत कॉमन है बच्चों के कोल्ड को लेके। सेकेंड रीज़न, इट कुड बी एनी काइंड ऑफ एलर्जी। आजकल बच्चों को काफ़ी चीज़ों से एलर्जी होती जाती है, दैट कुड बी फ्लावर्स, दैट कुड बी एयर। और तीसरा रीज़न है पॉल्यूशन। एंड द फोर्थ रीज़न इज़ हो सकता है आपके घर में कोई बीमार है या बच्चे की सराउंडिंग में कोई बीमार है जिससे बच्चे ने वायरस पिक कर लिया। किस टाइप का कोल्ड है जो आप घर पे ठीक कर सकते हैं? अगर न्यू बॉर्न्स की रनिंग नोज़ है, या फिर नेज़ल डिस्चार्ज है वाइटिश कलर का, या फिर दे आर हैविंग अ हार्ड टाइम ब्रीदिंग इन बिकॉज ऑफ स्टफ़ी नोज़। से एग्जांपल अर्शिया के केस में हमें पता चल रहा था उसकी नोज़ स्टफ़ है एंड एवरी टाइम शी वॉज ब्रीदिंग शी वॉज डूइंग गगली साउंड। ये सिम्टम्स है जो आप घर पे ठीक कर सकते हैं, और इट्स बेटर कि आप उसको होम रेमेडी से ठीक करिए वर्सेस मार्केट में अवेलेबल मेडिसिन से, क्योंकि दैट कुड हैव अ पोटेंशियल अफेक्ट ऑन बेबीज़ हेल्थ। अगर आपका बेबी 3 मंथ से छोटा है, या वो रात को सो नहीं पा रहा है, या उसको कोल्ड के साथ साथ फीवर है, और अगर उसकी ब्रेथ्स बहुत फास्ट चल रही है, दैट कुड बी मोर देन 40 ब्रेथ्स पर मिनट, या फिर उसका नेज़ल डिस्चार्ज वाइट से येलो ग्रीनिश में कन्वर्ट हो चुका है, या उसके कोल्ड के सिम्टम्स 10 दिन से ज़्यादा हो गए हैं जो ठीक नहीं हुए हैं। और द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़, अगर आपको बीइंग अ मॉम किसी भी टाइम लगता है समथिंग इज़ रॉन्ग विद माई बेबी, दीज आर द हाई अलर्ट्स, दीज आर द वार्निंग साइंस कि आपके बेबी को इमीडिएट डॉक्टर अटेंशन की ज़रूरत है, बिकॉज बेबी आर potential high risk for asthma, any lung disease or pneumonia. So Arshia got the cold जो बहुत नॉर्मल था, just because of change in weather, जो घर की होम रेमेडी से ठीक हो सकता था, और उसके साथ हमने कुछ होम रेमेडीज़ रिकमेंडेड यूज़ करी थी विच वर वेरी इफेक्टिव। अब मैं आपसे वही शेयर करने वाली हूँ विद द इंटेंशन होपिंग सूनर और लेटर जब आप इस फेज से निकलेंगे ये रेमेडीज़ आपके भी बहुत काम आए। Steam, we all know steam is the best क्योर फॉर कोल्ड, चाहे हम बड़े बुजुर्ग हो, और सेम एप्लीकेबल होता है बच्चों के लिए। द मोर स्टीम यू गिव टू देम, उतना ईजिली उनका नेज़ल कंजेशन रिलीव होगा, थोड़ा लूज़ होगा और उनको थोड़ा कंफर्ट मिलेगा। सो अर्शिया के केस में हम क्या करते थे, उसको रूम में लाने से पहले अप्रॉक्सीमेटली 10 मिनट पहले हम स्टीमर ऑन कर देते थे ताकि वेपर्स रूम में हो। जब वो रूम में आती थी हम उससे 5 से 7 मिनट खेलते थे ताकि वो ब्रीदिंग करे, एंड आई मेक श्योर कि स्टीमर थोड़ा उसके पास हो पर उससे डायरेक्ट अप्रोच में ना हो, क्योंकि प्लीज़ कीप इन माइंड स्टीमर की जो वार्म स्टीम होती है दैट कैन एक्चुअली बर्न बेबी जिनकी स्किन बहुत सेंसिटिव होती है। दूसरा तरीका जो हमारे केस में बहुत इफेक्टिव रहा अर्शिया के साथ, वो ये कि मैं नर्सिंग के टाइम अर्शिया को स्टीमर के पास लेके बैठती थी। उससे ये होता था कि एक तो बेबी इज़ स्टेबल, दे आर इन वन पोजीशन जब वो स्टीम ले रहे हैं। दूसरा ये बेबी आर नेचुरल नेज़ल ब्रीदर, तो बेबी नॉर्मली क्या होता है नर्सिंग उनकी कम हो जाती है जब दे आर सफरिंग फ्रॉम कोल्ड। पर अगर आपका बेबी
ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम पे स्टीम ले रहा है, उनका कंजेशन लूज़ होगा, वो कंटिन्यू करेंगे अपनी फीडिंग। जो नॉर्मली फीडिंग सेशन छोटी हो जाती है वो डिसकंटिन्यूटी नहीं आएगी, बेबी विल कंटिन्यू गोना टेक द नॉर्मल फीडिंग, उससे उनको कंफर्ट मिलेगा। और तीसरी चीज़ ये, द मोर स्टीम दे विल टेक इट विल बी गुड फॉर देम। जस्ट इंश्योर करिए कि स्टीम डायरेक्टली उनके फेस पे ना पड़े। अर्शिया के केस में जस्ट बिफोर ब्रेस्ट फीडिंग मैं उसको सेलिंग ड्रॉप्स 2 ड्रॉप्स उसकी ईच नॉस्ट्रिल्स में डाल देती थी, लेट इट स्टे फॉर 1 मिनट, और फिर एक सक्शन बल्ब से उसका जो म्यूकस रिलीव हुआ है उसको मैं निकाल देती थी। ना ये एक्टिविटी आप दिन में सेलिंग ड्रॉप देने की 3 से 4 बार कर सकते हैं, बट अगेन लुक एट द प्रिस्क्रिप्शन जो बॉटल के पीछे लिखा हो। और द एडवांटेज ऑफ डूइंग इट जस्ट बिफोर द ब्रेस्ट फीडिंग इज़ दैट बच्चे का अगेन उसका जो नोज़ डिस्कम्फर्ट है वो थोड़ा कम होगा, और उसको अगर कंजेशन से स्टफीनेस हुई है दैट विल बी ब्रेक डाउन। नेक्स्ट आर 2 थिंग्स, वन इज़ गार्लिक जो हमारे यहाँ सेंचुरी से यूज़ होता जा रहा है टू टेक केयर ऑफ कोल्ड और फीवर। हम एज अ एडल्ट गार्लिक को कंज्यूम कर सकते हैं, पर हम बच्चों को गार्लिक नहीं दे सकते। तो आप गार्लिक कैसे बच्चों को यूज़ कर सकते हैं ये मैं आपको बताती हूँ, विद द सेकेंड एडिशन ऑफ कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल ऑल्सो हेल्प्स अ लॉट, क्योंकि कोकोनट ऑयल गर्मियों में बेबीज़ को लगाना बहुत अच्छा रहता है। व्हाट आई डू विद फॉर अर्शिया, मैं थोड़ा सा कोकोनट ऑयल वार्म करती थी और उसमें गार्लिक की 2-3 बस इतनी 2-3 क्लोव्स डाला, उसको ज़्यादा से ज़्यादा 2 मिनट गैस में रखा, उसको वार्म किया एंड लेट इट सिमर एंड कम बैक टू रूम टेम्परेचर। जब वो रूम टेम्परेचर पे आता है तो मैंने अर्शिया को इससे अच्छी मसाज दी है। एंड मेक श्योर आप जब बेबी को मसाज दे तो आप उसको जेंटली उसकी चेस्ट पे, उसकी बैक पे, उसके फुट पे ज़रूर मसाज दे। इन एडिशन बेबी को जस्ट टेक 2 ड्रॉप्स ऑफ दिस ऑयल और उसको फेस मसाज दे। इफ़ यू वांट टू नो कि बेबी को मैंने कैसे मसाज दिया विद कोकोनट ऑयल एंड ग्लोव्स, लेट मी नो, आई कैन मेक अ सेपरेट वीडियो। Breast milk is actually a one-stop solution for babies for any kind of cold or flu. Basically, इसमें सारे antibodies होते हैं जो आपकी body produce करती है to help baby fight with the course of action of virus. मेरे केस में अर्शिया because वो exclusively breast feeding में है, मैं उसको थोड़ी थोड़ी देर में feeding देती रहती थी। होता क्या है, कोल्ड के टाइम में बेबीज़ का फीडिंग का टाइम कम हो जाता है, उनकी कंजम्पशन कम हो जाती है वैसी मिल्क इनटेक की, जस्ट बिकॉज ऑफ अ स्टफ़ी नोज़ या फिर नेज़ल कंजेशन के कारण। तो अगर आप टाइम टू टाइम थोड़े थोड़े इंटरवल में ब्रेस्ट मिल्क उस बेबी को देते रहेंगे, ईदर नर्सिंग के थ्रू और ईदर बॉटल के थ्रू, उसका 2 एडवांटेज है। एक तो यू विल मेक श्योर कि बेबी को इनफ मिल्क मिल रहा है, इनफ न्यूट्रिशंस मिल रहे हैं, इनफ एंटीबॉडीज़ मिल रहे हैं टू फाइट विद दैट कोल्ड। सेकेंड थिंग, बेबी डिहाइड्रेट नहीं होगा इस टाइम पे, एंड यू कैन मेक श्योर कि आपके बेबी के पास इनफ न्यूट्रिशंस है। ब्रेस्ट मिल्क के रिगार्डिंग काफ़ी मिथ्स होते हैं, आपने सुना होगा कई बार लेडीज़ को एडवाइस किया जाता है कि फीडिंग ना कराई जाए, स्पेशली जब बेबी को कोल्ड है, क्योंकि प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रोडक्शन ऑफ म्यूकस इज मोर। वेल दैट्स नॉट ट्रू। फर्स्ट ऑफ ऑल, क्योंकि हमारा ब्रेस्ट मिल्क इज़ नॉट अ डेयरी प्रोडक्ट अनलाइक काउज, सो इवन अगर आपके बच्चे को एलर्जीज़ है dairy products say, be assured your breast milk will not be a problem for your baby. In terms, actually it's gonna help you more. इन एडिशन टू नर्सिंग, मैंने ब्रेस्ट मिल्क को अर्शिया को एज अ ड्रॉप्स इन हर नोज़ भी दिया था। सो मैं बेसिकली क्या करती थी, रात को सोने से पहले या दिन में उसकी नैप से पहले आई टेक जस्ट फ्यू ड्रॉप्स ऑफ ब्रेस्ट मिल्क जो मैंने पंप आउट किया हुआ है, और उसकी मैं हर नोस्ट्रल्स में डाल देती थी एंड मेक हर जस्ट ब्रीद इन। समटाइम्स यू आर सक्सेसफुल, समटाइम नॉट, बट ब्रेस्ट मिल्क जितना इनटेक के लिए अच्छा होता है उतना ही अगर आपके बेबी के फेस पे नेल्स के निशान है या कोल्ड है, उस चीज़ में उसकी नोज़ के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। नेक्स्ट इज विक्स। आजकल मार्केट में बेबी विक्स भी अवेलेबल होता है। विक्स के साथ हमें बहुत केयर करना पड़ता है, स्पेशली व्हेन वी आर यूजिंग फॉर स्मॉल बेबी, स्पेशली न्यू बॉर्न्स, क्योंकि विक्स के अंदर मेथनॉल या कैम्फर होता है जो प्रूवन हुआ है इज़ नॉट सेफ
टू बी यूज डायरेक्टली ऑन बेबीज़ बॉडी, क्योंकि अगर आप उनको डायरेक्टली लगाएंगे देयर आर प्रॉबिलिटी कि बेबी स्क्रैच करते हुए हो सकता है वो इनटेक कर ले। तो हमने अर्शा के साथ क्या किया, उसकी क्रिप में वी हैड अ स्मॉल पिलो फॉर हर जिसमें हमने विक्स लगा दिया एंड वी जस्ट केप्ट इट राइट नेक्स्ट टू हर, ताकि रात को वो विक्स ब्रीदिंग करे और रादर देन उसकी बॉडी पे लगाने से। दैट वाज वेरी हेल्पफुल। सो अगेन आई वुड से कि आप कुछ भी, कोई छोटा टॉय या बच्चे की जस्ट लाइक अस आप पिलो ले सकते हैं जिस पे आपने विक्स रब कर दिया और उसके पास रख दीजिए, पर मेक श्योर करिए कि उसके डिस्टेंस से दूर हो कि वो अप्रोच ना कर पाए। So next is bath during the cold. I know this is a controversial topic. कई स्टडीज़ बोलती है कि बेबीज़ को बाथ देना चाहिए कोल्ड के टाइम पे, कई कहती है कि नहीं देना चाहिए। विद अर्शिया इट वॉज आवर प्रेफरेंस। हमने उसको आदत शुरू से डलवाई है टू गिव हर अ बाथ एवरी सिंगल डे। इवन व्हेन शी वॉज हैविंग अ कोल्ड हम उसको वार्म बाथ देते थे। द ओनली डिफरेंस इज़ वी मेक श्योर वी आर यूजिंग अ स्पंज, और उसको हमने पैटिंग किया है स्पेशली उसकी चेस्ट पे और बैक में to help her break that mucus or a congestion from her chest. This is again one thing जो हमारे केस में बहुत helpful था. Please look for your comfort कि आप बेबी के लिए यूज़ करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं. So key here is to help your baby feel comfortable एट दिस वेरी टाइम जब वो बहुत इरीटेट होते हैं, बहुत अनकम्फर्टेबल होते हैं अपनी स्टफ़ी नोज से कोल्ड के कारण, एंड दैट कुड मीन्स अ लिटिल एक्स्ट्रा एफर्ट फ्रॉम आवर साइड, मे बी बाय कर्डलिंग, बाय को स्लीपिंग विद देम। से विद अर्शिया मैं उसको बेबी कैरियर में लेके घूमती थी अराउंड द हाउस ताकि मैं अपना काम भी कर पाऊँ। एट द सेम टाइम शी फील क्लोज टू मी, शी फील comfortable and she be relaxed. A little extra step with babies goes a long way because all they need is our love and care. ये सारी रेमेडीज़ हमारे बहुत काम आए विद अर्शिया। आई वुड लव टू हेयर फ्रॉम यू गाइज कि आपने अपने बेबीज़ के लिए क्या क्या होम रेमेडीज़ यूज़ करी, कैसे उनकी हेल्प करी टू गेट आउट ऑफ दिस फेज। प्लीज़ फील फ्री टू पुट दैट इन कमेंट्स बिलो। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू आवर चैनल मॉम्स मंत्रा एंड क्लिक ऑन द नोटिफिकेशन। सो दिस इज़ ऑल आई हैव फॉर यू इन दिस एपिसोड। Till we meet next time, stay beautiful, stay close to your babies. A big hug from one mom to another mom. Until we meet next time.